واجب الاحترام سامعین محترم اللہ احکم الحاکمین دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تے صاحبوں اور عزیز ساتھیوں اللہ خالق و مالک نے انسان نو افضل اشرف اعلیٰ اور تمام مخلوقات چوں بہتر بنایا اور پھر تمام انساناں چوں انبیاء علیہ السلام دی جماعت افضل و اعلیٰ بہتر و برتر اور پھر تمام انبیاء علیہ السلام چوں آمینہ دلال حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نو اللہ ذوالجلال نے بنایا معاشرے دے اندر دنیا دے اندر انساناں وچ بہت ساریاں خوبیاں پائیاں جاندیاں نے اور ہر انسان ایدی آواز ٹھیک کرو جی ذرا آواز ٹھیک کرو ہر انسان کتنا بھی نیک ہوئے متقی ہوئے پرہیزگار ہوئے عبادت گزار ہوئے اللہ والا ہوئے او دے اندر کوئی نہ کوئی کتے نہ کتے خامی ضرور رہ جاندی ہے خامی تو مبرہ ذات صرف اللہ دے نبی دی ذات ہے ورنہ جتنا بھی نیک ہوئے کتے نہ کتے کوئی نہ کوئی خامی یعنی ہر انسان دے اندر خوبیاں بھی پائیاں جاندیاں نے خامیاں بھی پائیاں جاندیاں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ ذوالجلال والاکرام نے ویسے تے بہت ساریاں خوبیاں نال آپ نو مزین فرمایا لیکن کچھ خوبیاں نبی پاک علیہ السلام دیاں ایسیاں نے کہ جیڑیاں عام لوگاں دے اندر تو دور دی بات ہے او خوبی کسے دوسرے نبی اندر بھی موجود نہیں یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نو اللہ ذوالجلال نے ایسیاں خوبیاں نال مالا مال فرمایا کہ جیڑیاں عام انساناں اندر نہیں اور کچھ خوبیاں جیڑیاں انبیاء علیہ السلام اندر بھی موجود نہیں رب العالمین نے اپنے مصطفیٰ علیہ السلام نو عطا فرمائیاں نے آؤ ذرا اللہ دے قرآن دے الفاظ دے غور فرمانا مجموعی لحاظ نال اگر انبیاء علیہ السلام نو دیکھے آ جائے تو رب العالمین نے اس انداز نال تذکرہ فرمایا اللہ ذوالجلال فرمان دینے اے میرے محبوب پیغمبر علیہ السلام اعلان فرما دیو تلک الرسول فضلنا بعضہم علی بعض منہم من کلم اللہ ورفع بعضہم درجہ جاگ دے ہی ہو نا ہولی ہولی بول دے ہو اے نا دی لیٹ اوڈر بھی کریا کرو اوڈر بھی بندے بیٹھے نے ایدن بٹو صاحب کے بجا چھڑی ہاں اوڈر کرو کو مولویاں دے آلتے رحم کریا کرو میرے موہ الپتر تھوڑی جی کار ہو دے نہیں نہیں رہن دے اصل کنے ٹوٹیاں لئیاں ہون دے پھر اللہ ہی آفدے دعا کرو اللہ زانو اینا ٹوٹیاں تو نجات عطا فرما دے غور فرمانا ذرا اللہ ذوالجلال فرما دے نے تل کر رسولو کہو کہہ دیو
हिम्मत करो, वदी नू डर कोई नहीं। हाँ आ जू गए माशाल्लाह अल्लाह की तौफीक नाल। हुण एडे घबराए घबराए ते परेशान परेशान बैठे हो, गौर करे अज मैं इंशाल्लाह इंतहाई थोड़े वक्त अंदर चंद बातां तुहाडी खिदमत दे अंदर पेश करना चाहवांगा इंशाल्लाह। हाफिज़ इरफान साहब हाफिज़हुल्लाह उन्हां हुक्म फरमाया और मैं तुहाडी ज़ियारत वास्ते हाज़र होया, बेशक उन्होंने थोड़ा जा लेट कर दिता है। बहरहाल अल्लाह दे कुरान दे अल्फाज दे गौर फरमाना, तिल कर रुसुलो फज़ल्ला बाज़हुम अला बाज़िन। अल्लाह फरमांदे ने सोने जिन्ने रसूल असा मबूस फरमाए ने दुनिया ते भेजे ने, इन्हों सारे रसूलों चो असा बाज़ नू बाज़ ते फजीलत अता फरमाईए। और वो फजीलत की है? फरमाया मिनहुम मन कल्लम चो, कई ऐसे ने जिन्हां नाल अल्लाह जुल जलाल आप हम कलाम होए ने, आप उन्हां नाल अल्लाह ने गुफ्तगु फरमाई है। मैं कुर्बान जावां ते आमिना दे लाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं रब्बुल आलमीन ने जो शरफ अता फरमाया, एहसास अता फरमाया, तमाम मुफस्सरीन दा इत्तेफाक है मिनहु मन कल्लम अल्लाह तो मुराद जनाबे मूसा अलैहिस्सलाम तो वसलाम ने, और वराफा बाज़हुम दराजातो मुराद मुहम्मद मुस्तफा ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह जिथे तेरे पाक पैगंबर लेटे ने उन्हां दे रोज़े अनवर ते करोड़ा रहमतां नाज़िल फरमाना, ते साडे वल्लों करोड़ों अल्लाह दुरूदो सलाम दियां बारिशां नाज़िल फरमाना। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम ने अपने महबूब अलैहिस्सलाम नूं जो ऐसियां सिफात अता फरमाईयां जिहड़ियां और किसे नबी दे हिस्से च नहीं आईया, आओ जरा गौर फरमाना। अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया ते तशरीफ ले आउंदे रहे, कोई एक पिंड दा नबी बन के आया, कोई एक बस्ती दा नबी बन के आया, कोई एक इलाके दा नबी बन के आया, कोई एक शहर दा नबी बन के आया। ए अर्शां वाले रब्बा अंबिया अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आउंदे रहे, उन्हां दा इलाका नबुव्वत जेड़ा मुख्तलिफ अंबिया मुख्तलिफ उन्हां दे इलाका जात ने, कोई थोड़िया लोगों वास्ते नबी आया, कोई बहुतियां वास्ते नबी आया। अल्लाह पहला अंबिया तशरीफ ले आउंदे रहे, एक दी ताईद वास्ते दूसरा आया, दूसरे दी ताईद अंदर तीसरा आया। पहली गल समझन वाली मुरीद के वालियो, ये अल्लाह जुल जलाल दे पाक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप कोलो सवाल कीता गया, सुनियो पहला अल्लाह दे नबी तशरीफ ले आउंदे रहे, एक दूसरे दी ताईद वास्ते अल्लाह भेज दे रहे। ए अल्लाह दे प्यारे नबी जी, हुण अल्लाह ने तुहाडे ते नबुव्वत दा दरवाजा बंद कर दिता है, और कुरान ने ऐलान फरमाया। अल्लाह फरमांदे ने सुनियो अपनी ज़बाने नबुव्वत तो कह दियो मा काना मुहम्मदुन मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालकुम वलाकिर रसूलल्लाह व खातमन नबियी। सुनियो नबुव्वत और रिसालत दा अल्लाह ने दरवाजा बंद कर दिता है, हुण ओ दावत और तबलीग वाला मिशन सिलसिला जेड़ा सुनियो किवें अगे बढ़ेगा। ते कायनात दे इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया से ए मेरी उम्मत दे लोगो, हुण अपने ज़हन अंदर गल बैठा लो। आ फरमांदे ने अल उलमा उलमा नबी पाक ने लगाए अल उलमाओ वारसतुल अंबिया।
जेड़ा काम अगे अल्लाह दे नबी कर दे सर हुन ओ काम अल्लाह मेरी उम्मत दे उलमा कोलों लेंगे। उलमा नू अल्लाह ने अंबिया दा वारस बना दिता है। महबूब सोने दुनिया ते तशरीफ ले आए अंबिया अलैहिम सलातो व सलाम मुख्तलिफ इलाकियां मुख्तलिफ बस्तियां दी तरफे आए। अल्लाह जदों तेरे महबूब पैगंबर तशरीफ ले आए ने इन्हां दा इलाका नबूवत कितना एक पिंड शहर दे नबी ने फरमाया ना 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 अल्लाह सिर्फ मक्के वास्ते फरमाया नहीं नहीं सिर्फ मदीने वास्ते फरमाया ना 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 ए मेरे अल्लाह सिर्फ कालियां वास्ते नबी फरमाया नहीं नहीं अल्लाह तेरे मुस्तफा सिर्फ गोरियां वास्ते नबी बन के आए। फरमाया ना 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 मेरे मालिक आप दा दायरा नबुव्वत कित्थों तक है। फरमाया कयामत दियां दीवारां तक जित्थों तक मेरी खुदाई होएगी उत्थों तक मुहम्मद दी मुस्तफाई होएगी। सल्लल्लाहु कह दियो सल्लल्लाहु जिथों तक अर्श वाले दी खुदाई है आमिना दे लाल अलैहि सलाम दी नबुव्वत और रिसालत और कुरान कह रहा कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीया। कायनात दे इमाम अलैहि सलातो व सलाम हर काले वास्ते हर गोरे वास्ते हर अरबी वास्ते हर अजमी वास्ते हर ईरानी इराकी वास्ते हर चीनी जापानी वास्ते यानी मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो व सलाम। बल्कि एक और अंदाज ना समझिए पहले अंबिया तशरीफ ये ओ खसूसियत है जेड़ी और किसी नबी दे हिस्से च नहीं आई सिर्फ मुस्तफा अलैहि सलाम नू मुयस्सर आई है। अंबिया तशरीफ ले आउंदे रहे जनाब आदम अलैहि सलाम दे सर ते सिर्फ नबुव्वत दा ताज खलीलुल्लाह अलैहि सलाम दे सर ते सिर्फ नबुव्वत दा ताज यूसुफ याकूब अलैहिम सलाम सिर्फ नबुव्वत दा ताज। मैं कुर्बान जावां हजरत ईसा ते जनाब मूसा अलैहिम सलाम सिर्फ नबुव्वत दा ताज। जदों मेरे महबूब दी वारी आप दे सर ते सिर्फ नबुव्वत दा ताज नहीं बल्कि नाल खत्मे नबुव्वत दा ताज भी है। दो ताज मेरे महबूब नू अल्लाह ने मुयस्सर फरमाए अता फरमाए एक नबुव्वत वाला एक खत्मे नबुव्वत वाला। ए ओ इजाज़ ए ओ शरफ है जेड़ा और किसे नबी दे हिस्से च नहीं आया सिर्फ मेरे पाक पैगंबर अले सलातो व सलाम नू अल्लाह ने अता फरमाया। आइए जरा मैं थोड़ा जा तुहानू और अगे लै चला कायनात दे इमाम अलैहि सलातो व सलाम नू एक और शरफ अल्लाह ने अता फरमाया। आका गुफ्तगू थोड़ी कर दे सन मानियो मफाहिम ज्यादा हुंदे सन अल्फाज थोड़े हुंदे सन मतालिब ज्यादा हुंदे सन। मेरे पाक पैगंबर अलैहि सलातो व सलाम आप दी एक खूबी ऐवे जड़ी और किसे नबी नू मुयस्सर नहीं आए। और कितने एजाज दी बात है कि अल्लाह ने नबी नू ऐसी उम्मत अता फरमाई जड़ी सारियां उम्मतां दी सरदार है। और एक गल मैं कहा करना दुनिया दे अंदर अल्लाह किसे ना किसे अंदाज किसे ना किसे तरीके नाल खानदान अंदर बरादरी अंदर रिश्तेदार अंदर जमात अंदर तंजीम अंदर किसे ना किसे तरह अल्लाह बंदे नू इज्जत जरूर अता फरमांदे ने। ओ वखरी गल है कईयां कोलों इज्जत संभाली नहीं जांदी ओ जिन्हों असी पंजाबी चाहने हैं ना फलाने नू इज्जत फलाने नू इज्जत कईयां नू इज्जत रास नहीं आउंदी। वैसे हुण जे वे रब देवे ते ठंडा करके खाना चाहिए रब अता फरमाए ते उस इज्जत नूं संभालना चाहिए। बनी इसराइल नूं रब्बुल आलमीन ने बतौरे खास कुरान पाक दे अंदर ऐलान फरमाया और याद करवाया या बनी इसराइल अज़कुरू
نعمت التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. اے بنی اسرائیل دے لوگو یاد کرو اس کرو نعمت یلتی انعمت علیکم ساڈیاں نعمتاں ساڈے جو انعامات نے ذرا یاد تے کرو اساں تواڈے تے کیسے کیسے احسان کیسے کیسے انعام فرمائے تے اگلی گل وانی فضلتکم علی العالمین تے اساں توانو سارے جہان تے فضیلت عطا فرمائیے. ہن اے بڑی وڈی عزت ہے بڑا وڈا اعزاز ہے لیکن انہاں نو عزت راس نہ آئے. انہاں نبیاں دے خلاف زبان درازیاں کیتیاں انبیاء دے خلاف انہاں منصوبے بنائے اللہ دے نبیاں دے خلاف سازشاں کیتیاں اللہ دے نبیاں دے قتل دے منصوبے بنائے تے رب العالمین نے ناراض ہو کے نا انہاں دے سر تو عزت والی عظمت والی شان والی پگ لا کے دستار لا کے ہن تواڈے سر تے رکھ دیتی ہے اور قرآن اندر اعلان فرما دیتا ہے کنتم خیر امت. ادھروں پگ لا کے تواڈے سر تے رکھیے اور اعلان فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس. اللہ ذوالجلال نے ہن تانو عزت شرف عطا فرمایا. میں اس واسطے کہا کرنا وا اللہ ذوالجلال نے سانو امت بنایا ساریاں امتاں وچوں اعلی سانو قرآن عطا فرمایا ساریاں کتاباں چوں اعلی اور سانو نبی عطا فرمایا تے سارے نبیاں جو اعلی سبحان اللہ. اور غور بلکہ اگر اس طرح کہا اے امت ساریاں امتاں دی سردار ہے قرآن ساریاں کتاباں دا سردار ہے تے آمنہ دے لال سارے نبیاں دے بولو سارے نبیاں دے سردار نے. اور بڑی پیاری مولانا گل کردے نے فرماندے نے الف ایک لاکھ تے 24,000 الف ایک لاکھ تے 24,000 وچوں تے ساڈے نبی دا شان کچھ ہو رہی ملی موسیٰ تورات انجیل عیسیٰ ملی موسیٰ تورات انجیل عیسیٰ اے پرشان قرآن کو جو ہو رہی ہے لیکچرار ہزاراں جہان اندر لیکچرار ہزاراں جہان اندر اے پر حدیث بیان کچھ ہو رہی ہے موسیٰ گئے علیہ السلام موسیٰ گئے کوہ طور سمسام اے پر اوپر فلکان دے جانا کچھ ہو رہی ہے ساریاں امتاں چو آلہ کتاب ساریاں کتاباں چو آلہ تے مصطفیٰ سارے نبیاں چو آلہ اے خصوصیت صرف مصطفیٰ علیہ السلام و السلام دیئے. میں تھوڑا جا توانو ہو رکھے لے جاواں کائنات دے امام علیہ السلام و السلام تو پہلا جتنے نبی دنیا تے جلوہ گھر ہوئے تشریف لے آئے کسے نبی نو رب العالمین نے سدرت المنتہا تک نہیں پہنچایا اوتھے بھی پہنچے نے تے وہابیاں دے پیر ہی پہنچے نے
उथे भी पहुंचे थे मुस्तफा अली सलातो व सलाम रब ने बैतुल्ला तो बैतुल मुकद्दस तक पहुंचाया। बैतुल मुकद्दस तो पहले आसमान, दूसरे, तीसरे, चौथे, पंजवें, छेवें, सतवें, फिर उथों अगे सिदरातुल मुंतहा तक पहुंचाया, जिथे कोई नबी पहुंच सकया। और मेरे महबूब अली सलाम नो लियान वास्ते बतौरे खान सदर साहब नू लोड़ पाया किसी MNA दी, MPA दी, ओ स्पेशल जहाज भेज के, हैलीकॉप्टर भेज के मंगवाते ने। किसे वजीर आजम साहब नू लोड़ पाया किसी MNA दी, MPA दी, मेहमान खसूसी बतौरे खास हवाई जहाज भेज के, हैलीकॉप्टर भेज के मंगवाते ने। मेरे महबूब का सफर चूंकि लंबा सी, रब ने बुराक दे के भेजे, बुराक दे के जिबरील नू भेजे, जा मेरे महबूब नू लह के आ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और बड़ी प्यारी मौलना इत्थे तर्जमानी करदे ने, फरमांदे ने अल्लाह वल्लों जिबरील नू हुक्म होया, अल्लाह वल्लों जिबरील नू हुक्म होया ऐसे वक्त जमीन दी तरफ दा जा। अल्लाह वल्लों जिबरील नू हुक्म होया ऐसे वक्त जमीन दी तरफ दा जा, जाके आखी मेरे महबूब ताई साडियां उल्फतां दा आके मुल पा जा, नाले सत्तां आसमानां दी सैर कर जा। हुण जिन्ने जोगा बंदा होए साडे अरगा उन्नी कोई आफर कर, असीं ध्यान है ना किसी ना कोई तालक वास्ता होए, आओ भाजी तुहानू अयूबिया फरा लियाईए, आओ तुहानू मरी दी सैर करा लियाईए, आओ तुहानू नारायण कगान फरा लियाईए। उधर दा नां लिया ते हुण उंज भी डर लगदा है, असी इन्हें जो किया ना उथे ला जो सैर करवा लो। अल्लाह जुल जलाल वाली कराम फरमांदे ने सुनियो आ जाओ तुहानू आसमाना दी सैर करा दिया। अल्लाह वल्लों जिबरील नू हुक्म होया ऐसे वक्त जमीन दी तरफ दा जा, जाके आखी मेरे महबूब ताई साडियां उल्फतां दा आके मुल पा जा। ये सोनिया नाले सत्तां आसमाना दी सैर कर जा, अपनी दस जा साडी सुन सुना जा, जल्दी जा जिबरील ना देर लावी लैके मेरे महबूब नू इंज आ जा, जल्दी जा जिबरील ना देर लावी लैके मेरे महबूब नू इंज आ जा। आ जिबरील ने वेख्या विच हुजरे आ हुजूर आराम फरमा रहे ने, आ जिबरील ने वेख्या विच हुजरे आ हुजूर आराम फरमा रहे ने, अखां सुतियां जागदा दिल ऐ पर ऐ नबी दी खूबी, जे नबी दी खूबी साडे ज्यों सुता घराड़े गुआंढिया घर सुने जांदे ने पै ते जाग उदों आउंदी है जदों सुबह दा सूरज चढ़ आउंदा है। नबी दा फर्क ए वे नबी दियां अखां सौ जांदियां ने दिल जागदा, नबी दियां अखां सौ जांदियां ने दिल जागदा रहिंदा है। और ये गल मैं नहीं जे कह रहा, सारी कायनात दे इमाम अलैहि सलातो व सलाम आप खुद इरशाद फरमा रहे ने। आप फरमांदे ने मैं एक रात लेटे आसा ते आने वाले आए, आके ना एक मेरे करीब खड़ा हो गया, एक हवा विच मुअल्लक अल्लाह दा फरिश्ता आके सवाल एक दूजे नू करदे ने। एक आंदा आहो वाह हो वाह, ए ओही हस्ती है, ए ओही शख्सियत है जिदे वल सानू भेजा गया। दूसरा जवाब देंदा नाम जी हां हां, ए ओही हस्ती है, ए ओही शख्सियत है जिदे वल सानू भेजा गया। दूसरा आंदा जे ओही ने
जिन हो फिर इना दा वजन करो फिर इना नू तोलो। आ फरमांदे ने फिर तराजू लगा दिता गया। सुभान अल्लाह। एक पलड़े अंदर मुस्तफा ने दूसरे पलड़े अंदर एक और बंदा। आ फरमांदे ने तोलन लगे ते मैं ओदे नालो पारा हो गया। उधर ओना पांच बंदे बठाए मैं पंजा नालो भी पारा। उधर ओना भी बंदे बठाए मैं वीया नालों भी पारा। उधर ओना सौ बंदा बैठाया मैं सौ नालों भी पारा। उधर हजार बैठाया मैं हजार नालों भी पारा। ते एक कहंद है वे किन्नू तोलन डे ओ ते किन्ना नाल तोलन डे ओ। किन्नू तोलन डे ओ ते किन्ना ना तोलन डे ओ। एक पांच वी सौ हजार नहीं सारा जहान भी अगर एक पलड़े दे अंदर पा दियो। और एक पलड़े अंदर कल्ले मुस्तफा तशरीफ फरमा होन सारा जग मिल के भी मुस्तफा दा मुकाबला कर सकदे। बल्कि हुजूर अली सलाम फरमांदे ने इंज तराजू जदों उठाया ना तुहानू पता है तकड़ी तकड़ी वेखी जे तकड़ी तकड़ी आ पुराने बुजुर्गां वेखी होनी आ फेसबुक वाली कौम नूं शायद ना पता होवे वो दो पलड़े वाली तकड़ी। इंज आप फरमांदे ने कि मैनू वजन किया गया तोलिया गया। हुण तुहानू अंदाज़ा है कि तकड़ी दे एक पलड़े च अगर दस किलो का वट्टा होए ते दूसरे पासे अद्धे किलो का वट्टा होए उहनूं इंज चुकीए ना यकदम ते अद्धे किलो वाला वट्टा जी करे ते सिर च आ पै एडा हौला हुंदा है। हजूर फरमाते ने एक पलड़े च सारा जहान तराजू उठाया वो इन्ना हौला इन्ना उच्चा चला गया मैनू खतरा पैदा हो गया कि ते मेरे उत्ते ही ना आ पै। यानी सारा जहान भी नबी पाक दी अजमत दा बोलो मुकाबला कर सकदा। ए मसलक आले हदीस दी दावत पैगामे आले हदीस है इनामे आले हदीस है के सारी कायनात मिल के भी मेरे पाक पैगंबर अली सलाम दी अजमत ते शान दा मुकाबला नहीं कर सकदी। आमिना दे लाल अली सलातो व सलाम दी जाते गिरामी आप दी एक खास खूबी ऐसी जेड़ी और किसे अल्लाह ने नबी भी अता नहीं फरमाए। कुरबान जावा बैतुल्ला तो बैतुल मुकद्दस तक पहुंचाया और बैतुल मुकद्दस तो मेरे महबूब न सत्ता समाना तो उत्ते और फिर इजाज की है। आ फरमाते ने मैं जदो जा रहा ना तो मुख्तलिफ अंबिया नाल मेरी मुलाकात हुई तो हजरत मूसा अलैहि सलाम नाल भी मुलाकात हुई। अहलन सहलन जी आया नो खुश आमदेद मरहबा। ते आ फरमाते ने मैं जदों टुरन लगा ना ते हज़रत मूसा अलैहि सलाम दी अखां चों आंसू आ गए। हज़रत रोन लग पे हो खैरियत है ना। आप फरमाते ने ए नौजवान आया सब तो बाद जन्नत विच सब नालों पहले जाएंगे। और ये शरफ सिर्फ मुस्तफा नूं आए भावे असी सारिया नालों बाद सारे अंबिया सारिया उम्मतां तो बाद आए असी सब नालों बाद जन्नत विच असां सब नालों जिन्हें जिन्हें जाना है वह बोले बाकी भावे ना बोले सब नालों पहला जाना है। एक गल ते अगली गल भी जे नबी अली सलाम ने फरमाया सारिया उम्मतां नालों बहुती जन्नत विच मेरी उम्मत जाएगी। बल्कि एक रवायत अंदर मौजूद है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा फरमान है गिरामी आ फरमांदे ने जन्नतियां दियां एक सौ ते वी सफा होणगियां। टोटल जन्नतियां दियां एक सौ ते वी सफा होणगियां। वो सफ किड्डी होएगी ये उन्नू ही पता है। चटियल मैदान जो होना है ना कोई पिंड ना कोई शहर ना कोई बस्ती ना कोई प्लाजा ना कोई दुकान ना कोई मकान हर शहर जो चटियल मैदान होना है ओ हो ही जानदा सफ किड्डी लंबी होएगी। एक सौ ते वी सफा कुल सारे जन्नतियां दियां होणगियां। ते अजमत वेखो इजाज वेखो आप फरमाते ने अस्सी सफा सिर्फ मेरी उम्मत दियां होणगियां। उम्मीद बन गई है भी इंशाल्लाह अड़ उड़ के टुर असां भी
अब बोलो ए टोर असा भी इंशाल्लाह है गुनागारा खताकारा स्याकारा साढ़े पल्ले यकीनन कोई शाह नहीं पर सोने तैनू तेरी रहीमी ते करीमी दा वास्ता ही अल्लाह तुसी ए ते जानते हो कि ए ओ गुनागार ते खताकार ने जेड़े कट सकदे ने मर सकदे ने अल्लाह दी तौहीद विच शिरक दी मिलावट नहीं कर सकदे और मुस्तफा दी सुन्नत विच बिदअत दी मिलावट कर सकदे इस वास्ते अल्लाह जुल जलाल ने अपनियां रहमतां मेहरबानियां फरमाई देनियां ने और ए भी इजाज ऐसी खसूसियत जेड़ी और किसे नबी दे हिस्से च नहीं आए सिर्फ आमिना दे दुर्रे यतीम अलैहि सलाम दे हिस्से च आई है आप फरमांदे ने जन्नत दा दरवाजा भी मैं ही खुलवाना और किसे नबी ने नहीं खुलवाना जन्नत दा दरवाजा मुस्तफा अलैहि सलाम ने खुलवाना सुभान अल्लाह और साडा ईमान है अल्लाह दे फजल ना कोई नबी हाले कदम ना हिलावे सिक्योरिटी बतेरी है तुसी आ जाओ हाफिज इरफान साहब माशाल्लाह आ जाओ कोई नबी हाले कदम ना हिलावे मेरा आका पहले बहिश्तान जावे कोई नबी हाले कदम ना हिलावे साडा आका पहले बहिश्तान जावे ता दरबान जन्नत ए अर्जा सुनावे मेरे मौला मिन्नू हुकम ए सुनाया ना खोली जिन्ना चिर मुहम्मद ना आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करोड़ों बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नबी अलैहि सलातो वसलाम आप दियां ऐसियां सिफात ऐसियां खूबियां जेड़ियां और किसे नबी नू भी अल्लाह ने मुयस्सर नहीं फरमाइया अल्लाह ऐसे अजीम नबी दा सानू सच्चा ताबेदार बनाए किताबो सुन्नत दे मुताबक जिंदगी बसर करन दी तौफीक बख्शे हजरत अमीर हमजा हफीज़हुल्लाह तशरीफ लाया ने मैं ना लफाज दे इत्तेफाक करदा ख़त्म करना सुभानक अल्लाहुम्म व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुक माशाल्लाह माशाल्लाह जज़ाकुमुल्लाहु खैर।